फाइनली हम साइकिल सुधारने आ चुके हैं और यहाँ पे हमको बिठाया गया है और स्टॉक काफ़ी है यहाँ पे साइकिल का और अपनी साइकिल वहाँ सुधर रही है और हम आ चुके हैं इधर साइकिल सुधारने। अभी कुछ टाइम में हम अपनी साइकिल दिखाएंगे, बस थोड़ा सा वेट करना होगा हमको। अंदर लगा है गैरेज में। गाइस अपनी साइकिल के लिए भी ये तो बताना रे लेंगे बॉटल इसमें की। सेकेंड हैंड बाइक की बात करता है गाइस, ये नई फाइनली बाइक लेंगे हम, वो भी कुछ दिनों बाद, 1 साल बाद, क्योंकि हम यूट्यूब पे उतर चुके हैं अब।